दोस्तों इस वीडियो में देखने वाले हम अपने मोबाइल में आवाज़ कैसे ठीक कर सकते हैं। अगर आप भी अपने फ़ोन में मान लीजिए आप कोई भी आवाज़ को बढ़ाते हैं, आवाज़ नहीं आ पा रहा है, अगर आपके पास कोई भी कॉल करता है और कॉल समझ में नहीं आ रहा है, कॉल नहीं सुनाई दे रहा है, तो कैसे आवाज़ बढ़ा सकते हैं, कैसे उस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं, इस वीडियो में देखने वाले हैं। बहुत ही तरीका से बताएंगे। मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रहा है तो उसकी प्रॉब्लम को ठीक करना काफ़ी ज़्यादा ईजी है। बस हमारी इस वीडियो को स्टेप बाय स्टेप दिख रहेगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अपने फ़ोन में जो आवाज़ आ रहा है, नहीं आ पा रहा है, तो कैसे ठीक करेंगे इस वीडियो में देखने वाले हैं। सबसे पहले इसको ठीक करने के लिए जो आपके मोबाइल में सेटिंग होता है उसको ओपन करना है। जैसे ओपन करेंगे आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसको जैसे आपको एक सेटिंग मिलेगा यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन, यहाँ आप देख सकते हैं। आपको यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जस्ट हम उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे काफ़ी सारे सेटिंग आपको देखने को मिल जाएगा, देख सकते हैं। जैसे यहाँ पे साउंड एंड यहाँ पे लिखा है एक वाइब्रेशन ऑन रिंग, जस्ट इसको ऑफ होगा तो इसको ऑन करना है। उसके बाद डू नॉट डिस्टर्ब यहाँ पे ऑफ होगा, जस्ट यहाँ पे ऑन रहता है तो जस्ट इसको भी ऑफ कर देना है। यहाँ जैसे हम ऑफ कर लिए हैं। ऑफ करने के बाद आपको यहाँ पे जितना भी यहाँ पे बढ़ाने वाला दिया है इस सभी को बढ़ा देना है। एक और ऑप्शन देखने को मिल जाएगा यहाँ पे साउंड मोड, मतलब जो मेरा साउंड मोड है यहाँ पे साइलेंट है, तो यहाँ पे जस्ट हम रिंग में कर देते हैं। यहाँ आप देखते हैं सभी रिंग में हो चुका है। जस्ट इस सभी को हम आवाज़ बढ़ा लेते हैं। यहाँ आप देखते हैं हम सभी का आवाज़ यहाँ पे बढ़ा लिए है। यहाँ आप देख सकते हैं जस्ट यहाँ पे सभी का आवाज़ बढ़ा लिए। बढ़ाने के बाद थोड़ा नीचे स्क्रॉल करेंगे और आपके फ़ोन में जो रिंग टोन है, रिंग टोन फ़ोन आते समय रिंग टोन नहीं चल रहा है, काम नहीं कर पा रहा सही, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। अपने रिंग टोन से यहाँ से चेंज कर सकते हैं। सिम 1 दो को सिम है तो दूसरा भी सिम का रिंग टोन चेंज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे काफ़ी सारे सेटिंग देता है। इसको जैसे ही प्रॉब्लम को ठीक कर देते हैं, ये जो भी सेटिंग देता है उसको कर दीजिएगा, तो जो आपका साउंड प्रॉब्लम है ठीक हो जाएगा। जैसे आप कोई भी आपके पास कोई भी कॉल करता है तो आपको समझ में आएगा, सुनाई भी देगा। ऐसे अपने साउंड प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं बहुत ही तरीके से। मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रहा है तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। हमारे चैनल पर न्यू चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।